सिगरेट का पैसा नहीं आया, 1 घंटा हो गया। आवाज नहीं आ रही। हेलो हेलो, अब आई आवाज? नहीं, बिल्कुल आवाज नहीं आ रही। इधर उधर हो जाओ। हेलो हेलो। 1 मिनट। हाँ भैया, अब आवाज आई? अरे यार, आवाज बिल्कुल नहीं आ रही। हेलो हेलो। ठीक है, चलो 1 मिनट रुको। अब तो आई होगी आवाज। आवाज नाम की कोई चीज है नहीं। इतनी घटिया रद्दी क्वालिटी का चाइनीज फोन यूज कर रहा है बेवकूफ। हेलो हेलो हेलो। नंबर ले लो हमारा 94 26 372 400। अपना नंबर दे दो। 112 24 36 48। अरे भाई साहब, नंबर बताओगे कब? तो और कैसे बोलूं? चल अच्छा सुन, 94 112 24 36 48। भाई साहब, बताओगे कब? 94 112 24 36 48। अरे भाई साहब, देर हो रही है, हमें कब बताओगे नंबर? 94 112 24 36 48। भाई साहब, टाइम नहीं है हमारे पास, नंबर बताओ। 94 112 24 36 48। 94 112 24 36 48। 94 112 24 36 48। अबे साले, तुझे नंबर नहीं देना था तो मना कर देता ना, टाइम खराब करवा दिया। हेलो, चेन्नई से? चेन्नई तक कैसे पहुंच गया मेरा नंबर? हैं? आवाज आ रही है वहां तक?